ओ भैया, ओए कहाँ जा रहे हो भैया ऐसे? अरे कहाँ जा रहे हो बाइक लेके ऐसे? हाँ, क्या हो गया, क्या हो गया? क्या भैया, आप रैंडम आदमी से धक्का भी बोल रहे मारना? चलो भैया, हेल्प कर देता हूँ। वैसे जाना कहाँ है? हाँ हाँ, अभी है, ये कौन सी जगह है? हरियाणा। अच्छा, बाइक से यहाँ से बिहार जाना है?